जब हम घर बनाते हैं तो सबसे पहले बुनियादें निकालते हैं। बुनियादें निकाल के तो उसके बाद हम रोड़ी डालते हैं। रोड़ी अपना इस तरह की आधी ईंटें मिल जाती हैं भट्टे से, तो उसमें आप कोशिश करें कि ए ग्रेड आपको रोड़ी मिले। इसमें एक ये है, ये बी ग्रेड है, इसका कलर बता रहा है। तो इसमें आप कोशिश करें ए ग्रेड की, वो आप रोड़ी लें, वो उसको कटवा लें मज़दूर लगा के। सबसे पहले ये डलेगी, उसके बाद फिर ईंटों से, या उसके बाद आपकी बिल्डिंग की स्टार्ट होगा ईंटों से, या जैसे भी फिर चिनाई शुरू हो जाएगी।